जय श्री राम। ओम श्री गोरक्ष आदेश आदेश। भाइयों भाइयों, मैं कुलदीप नाथ भारद्वाज आपकी सेवा में आज का एक बहुत ही छोटा सा नुस्खा लेकर। भाइयों, आज का नुस्खा होगा खांसी। खांसी बहुत ही एक जिद्दी रोग कह सकते हैं हम इसको, क्योंकि अगर एक बार आ जाती है तो ये लंबे समय तक बनी रहती है और फिर इससे चेस्ट का इन्फेक्शन, अन्य अन्य कई बीमारियां हो जाती हैं। इसके लिए बना बनाया आपको नुस्खा दूंगा, आपको मार्केट में अवेलेबल हो जाएगा। और बड़े बूढ़ों का कहना है कि लड़ाई की जड़ हंसी और बीमारी की जड़ खांसी। हंसी मतलब हंसी मजाक। अगर कहीं लिमिट से ज़्यादा हंसी मजाक होते हैं तो वहाँ लड़ाई का कारण अपने आप ही बन जाता है। ऐसे ही अगर शुरुआत में कोई खांसी होती है और खांसी लंबे समय तक रहती है, ठीक नहीं हो पाती है, तो वो किसी लंबी बीमारी का संकेत हो सकता है। तो इसीलिए मेरे सभी भाइयों को हाथ जोड़कर प्रणाम। कृपया चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करिया करें और कराया करें, और ये छोटे छोटे नर सेवा नारायण सेवा के तहत चलाई मेरी ये मुहिम को आगे बढ़ाते हुए, मेरा साथ देते हुए इन छोटे छोटे नुस्खों को शेयर जरूर कर दिया करें, लाइक किया करें। और अगर कोई अन्य बीमारी के विषय में कोई जानकारी लेनी हो, मैं उसके ऊपर वीडियो बनाऊं, तो आप मुझे उसके विषय में भी बताएं। जहां तक जितनी मुझसे हेल्प होगी आप लोगों की, मैं पूरी करूंगा। तो नुस्खा आपको रेडीमेड बना बनाया मिल जाएगा, बहुत ही छोटा है, सरल सा नुस्खा है। एक आती है लवंगादी वटी। ये मैं आपको व्यस की मात्रा बता रहा हूँ। लवंगादी वटी चूसने की गोली होती हैं, उसमें से एक एक गोली दिन में 3 बार चूसें। छोटी सी गोली आएगी, और जैसा नाम से ही प्रतीत हो रहा है लवंगादी, ये लौंग इसका मुख्य इंग्रेडिएंट होता है। तो लवंगादी वटी एक एक गोली 3 टाइम चूसे, सुबह दोपहर शाम। और उसी के साथ एक पीने की आसा होती है कनक आसा। 2 चम्मच आप अपनी आसव लें, पीने की दवाई लें, और 2 चम्मच गुनगुना पानी लें। इसको भी मिला के दिन में 3 बार सुबह शाम दोपहर ले सकते हैं। आप देखोगे खांसी में बहुत ही चमत्कारिक रूप से लाभ होगा। और जो काफ़ी दवाई ले चुके हैं खांसी की और उनको खांसी में राहत नहीं मिल रही है, वो कृपया इसे यूज करें, और बहुत ही अच्छी दवाई है। कृपया जनहित के लिए इन बातों को शेयर किया करें, चैनल को सब्सक्राइब किया करें, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मेरी आप लोगों तक पहुंच जाए। जय श्री राम। ओम शिव गोरक्ष आदेश आदेश।